हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को 100+ साउंड इफेक्ट बताऊंगा जिन्हें आप अपनी वीडियो में लगाकर वीडियो को अट्रैक्टिव बना सकते हैं। और मैं आप लोगों को जो साउंड इफेक्ट के नाम बताऊंगा वे सारे साउंड इफेक्ट यूट्यूब पर अवेलेबल हैं। आप लोगों को अपनी जरूरत के हिसाब से साउंड इफेक्ट को यूट्यूब से डाउनलोड कर लेना है। नंबर 1 माउस क्लिक साउंड इफेक्ट। नंबर 2 व्यूज साउंड इफेक्ट। नंबर 3 लोडिंग बार इंट्रा साउंड। नंबर 4 कीवर्ड टाइपिंग। नंबर 5 स्कोर साउंड इफेक्ट। नंबर 6 एनविल ड्रॉप एनिम कार्टून साउंड इफेक्ट। नंबर 7 मैरियो क्वाइन साउंड इफेक्ट। नंबर 8 ब्लूप साउंड इफेक्ट। नंबर 9 बोतल कर्क। नंबर 10 फिल्म बॉर्न। नंबर 11 ग्लीच। नंबर 12 सूट लाइट एनर्जी। नेक्स्ट लोडिंग बार इंट्रो साउंड इफेक्ट। अगर आप लोगों को कुछ साउंड इफेक्ट YouTube पर नहीं मिल रहे हैं तो परेशान मत हो, मैं आप लोगों को साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने की ऐसी वेबसाइट बताऊंगा जहां से आप नए से नए साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी फ्री में। सबसे पहले आप लोगों को गूगल पर सर्च कर देना है मिक्सकिट। जो सबसे पहले वेबसाइट आएगी वो ही हमारे काम की है। अब हमारे सामने कई एक ऑप्शन आएंगे। अगर हमें टेक्नोलॉजी साउंड इफेक्ट की जरूरत है तो दोस्तों हमें टेक्नोलॉजी साउंड इफेक्ट पर क्लिक कर देना है। फिर अपनी जरूरत के हिसाब से साउंड इफेक्ट को सिलेक्ट करके डाउनलोड कर लेना है। अगर किसी को टैग साउंड इफेक्ट की जरूरत है तो टैग पे क्लिक करने के बाद टैग साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर लेना है। यानी कि दोस्तों इस वेबसाइट पर सारे साउंड इफेक्ट अवेलेबल हैं।